नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश आप सभी का स्वागत करता हूं। तो पिछले वीडियो में आप सभी ने पोको X3 के अनबॉक्सिंग का वीडियो देखा है और कुछ स्पेसिफिकेशन भी बताया था मैंने। तो आज इस वीडियो में हम पोको X3 के स्टीरियो साउंड क्वालिटी का टेस्ट करेंगे और मैं बता दूं आपको, इसका स्टीरियो साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है, एकदम सुपर है। तो आइए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा पोको X3। अब इसमें हम स्टीरियो साउंड प्ले कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कृपया हेडफोन का यूज़ करें, शायद उससे आपको फील हो जाएगा लेफ़्ट एंड राइट का जो है पोजीशन इसका। तो दोस्तों, आपने इस सॉन्ग को सुना, अब एक नेक्स्ट सॉन्ग में चलते हैं और उसमें इसका साउंड क्वालिटी देखते हैं। नेक्स्ट सॉन्ग प्ले करता हूँ, स्टूडियो टेस्ट। ये रहा। बहुत ही क्लियर साउंड क्वालिटी आउटपुट है इसका। फ्रेंड्स, इफ़ यू आर म्यूजिक लवर्स देन यू विल मस्ट बाय दिस फोन and I promise go for it because its sound quality is amazing, just amazing। दोस्तों, अब इसके लाउडनेस को ज़रा फील कर लीजिए। इसका स्पीकर का जो लाउडनेस है उसकी क्वालिटी क्या है, तो जस्ट फील इट। इस सॉन्ग को सुनिए और NCS के म्यूजिक के साथ इसके लाउडनेस को एंजॉय कीजिए। दोस्तों, अगर आपने पोको X3 के अनबॉक्सिंग का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन को क्लिक करके वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, अगर बुरी लगे तो डिसलाइक करें और अगर वीडियो ज़्यादा अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द ही इसकी नई वीडियो आने वाली है, तो दोस्तों चैनल पे बने रहें और बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जल्द ही जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक्स। तो दोस्तों, आप सुन सकते हैं कि इस मोबाइल का जो आउटपुट है, ऑडियो आउटपुट, वो कितना अच्छा है कि पिल्लो के बाहर भी इसका आवाज़ अच्छे तरह से बाहर आ जा रहा है। गो फॉर इट ब्रो, गो फॉर इट।